तो दोस्तों देख सकते हैं जैसे कि न्यू टॉपअप इवेंट आ चुका है। अभी तो मेरे देख सकते हैं ये स्किन है कार की, जो कि एक कचरा ढोने के काम आता है ये गाड़ी। तो जब तक मैं और कुछ दिखाता हूँ, वीडियो को लाइक शेयर कर दो, और हाँ, चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।